दोस्तों, क्या आप अपनी खांसी से परेशान हैं? हाँ और कई सारे खांसी के सिरप लेने के बावजूद भी क्या आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही? अरे हाँ भाई हाँ। ऐसा तो नहीं कि आप अपने लिए गलत कफ सिरप चूज़ कर रहे हैं? तो परेशान होने की कोई बात नहीं। इस वीडियो में हम आपसे यही डिस्कस करेंगे कि आप किस तरीके से अपने लिए खांसी का एक बेहतरीन सिरप चूज़ कर सकते हैं और अपनी खांसी से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। खुश्क खांसी में जो सबसे ज़्यादा सिरप यूज़ किया जाता है वो है पल्मानोल। पल्मानोल सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से बआसानी मिल जाएगा। दूसरा जो खुश्क खांसी में सबसे ज़्यादा सिरप यूज़ किया जाता है वो है हाइड्रोलिन सिरप। दोस्तों, हाइड्रोलिन में डाइफेनहाइड्रामाइन इंग्रेडिएंट होता है जो कि खुश्क खांसी में बेहतरीन एंटीटूसिव है। दोस्तों, किस किस्म की खांसी में किस किस्म का सिरप यूज़ होगा, इस पर मैं एक डिटेल वीडियो पहले ही अपने चैनल पर अपलोड कर चुका हूँ। आप मेरी वो वीडियो जाके देख सकते हैं।